इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे व्हाट्सएप में आईफोन के अंदर अगर आपको इस तरीके से लिखा हुआ आता है व्हेन टू वीडियोस विद साउंड टू रिकॉर्ड वीडियो विद साउंड व्हाट्सएप नीड माइक्रोफोन एक्सेस टू इनेबल। तो बेसिकली आपको क्या करना होगा, देखिए इस प्रोसेस को करने के लिए आपको सिंपली अपने जो है फ़ोन की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। तो मैं फ़ोन की सेटिंग्स में चलता हूँ और यहाँ पर जो है आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पर व्हाट्सएप को फाइंड कर लेना है। तो व्हाट्सएप को फाइंड कर लेना है, यहाँ से आपको इसको खोल लेना है और खोलने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा माइक्रोफोन, इसको इनेबल कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे तो फिर आपकी जो प्रॉब्लम होगी ये सोल्व हो जाएगी। तो इतना सा प्रोसेस रहता है बस इसका ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।